السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. میرے بھائیو، دوستو، عزیزو اور بزرگو، دنیا کے اندر حالات کا آنا اور جانا یہ سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. اچھے حالات بھی آتے ہیں، برے حالات بھی آتے ہیں، اور یہ جو کچھ اللہ کے فیصلے سے ہوتا ہے وہ ایک ضابطے کے تحت ہوتا ہے، اندھا دھن نہیں ہوتا. ایسا نہیں ہے کہ ویسے ہی حالات اچھے ہو جائیں اور ویسے ہی حالات خراب ہو جائیں، بلکہ اس کا جو معیار ہے اور اس کی جو بنیاد ہے وہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اعمال پر رکھا ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. دنیا میں چاہے خشکی میں ہو یا تری میں ہو، جو بھی حالات آتے ہیں وہ سب انسان کے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے. آدمی کا عمل اچھا ہو جاتا ہے تو حالات اچھے ہو جاتے ہیں، اور آدمی کا عمل بگڑ جاتا ہے تو حالات بگڑ جاتے ہیں. حدیث پاک میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اعمالکم عمالکم، تمہارے اعمال تمہارے حاکم ہیں. یعنی جیسے اعمال ہوں گے ویسے حالات ہوں گے. اس لیے ضروری ہے کہ انسان حالات کو اچھا کرنے کے بجائے اپنے اعمال کو اچھا کرے تو حالات خود بخود اچھے ہو جائیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کی بنیاد تلاش کرنی پڑتی ہے کہ اس کی بنیاد کیا ہے، اور اس بنیاد کو سامنے رکھ کر اس کی اصلاح کی فکر ہوتی ہے. درخت جو ہوتا ہے اس کی جڑ اصل ہوتی ہے، حالانکہ اگر کسی درخت کے اوپر پتے نہ آئیں، پھل اور پھول نہ لگیں، حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ پتے بالکل درخت کے اوپر ہوتے ہیں، اور پھل اور پھول بھی اگر لگتے ہیں تو وہ اوپر ہی لگتے ہیں. اب اگر کوئی آدمی یہ سوچ کر کہ جہاں پتے لگنے چاہیے وہاں پتے نہیں آ رہے، جہاں پھول آنے چاہیے وہاں پھول نہیں آ رہے، جہاں پھل آنے چاہیے وہاں پھل نہیں آ رہے، تو وہ انہی شاخوں پر جہاں پھل اور پھول اور پتے آتے ہیں اور لگتے ہیں اگر پانی ڈالنے لگے تو دنیا انہیں بیوقوف کہے گی کہ جہاں پتے آتے ہیں وہاں پانی ڈالے آدمی، جہاں پھل اور پھول لگتے ہیں وہاں پانی ڈالے، تو پوری دنیا کے سمجھدار اس کو بیوقوف تسلیم کریں گے اور صحیح کریں گے، غلط نہیں کریں گے. اب اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ صاحب پتے یہاں نہیں آ رہے تو لہذا
इसको यहीं से दुरुस्त करने की ज़रूरत है, इसको पानी यहीं देने की ज़रूरत है। तो लोग कहेंगे कि बेवकूफ़ साहब, ये काम ऐसा नहीं होता है, बल्कि आप इसकी जड़ के अंदर पानी डालो। अगर इसकी जड़ में ठीक से पानी चला गया और अगर कोई इसलाह की ज़रूरत है, इसमें खाद देने की ज़रूरत है या कोई और दवा डालने की ज़रूरत है, तो आप इसकी जड़ में डालो। अगर जड़ में ठीक तरीके से पानी पहुंच गया तो खुद ब खुद पत्ते भी आ जाएंगे और फल और फूल भी आ जाएंगे। ऐसे ही कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी बुनियाद तलाश करनी पड़ती है कि आखिर ये काम क्यों हो रहा है। आदमी के पेट में दर्द हुआ तो भाई क्यों हुआ, यह है असल वजह। कोई खाना शकील खा लिया, कोई और बात ऐसी पेश आ गई जिसकी वजह से, वो वजह तलाश करनी पड़ती है। और जब वो वजह ठीक हो जाती है तो दर्द भी ठीक हो जाता है। इसलिए हालात के दुरुस्त करने के लिए, हालात को ठीक करना ऐसा ही है जैसा कि पत्तों की जगह पानी डालना। हालात के ठीक करने के लिए आदमी को अपने आमाल को दुरुस्त करने की ज़रूरत है। ये कुरान और हदीस का फैसला है, और उसका फैसला है जिसने ही हालात पैदा किए हैं और जिसने ही इंसान को पैदा किया है, ये उसने कहा कि हालात अच्छे करने हैं तो अपने आमाल अच्छे करो, ये बुनियाद है। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का ये मामूल था कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास जब कोई आता था तो कभी तो ऐसा होता था कि वो नसीहत अल्लाह के नबी से करने की दरख्वास्त करता था, अल्लाह के नबी आप कुछ नसीहत फरमा दें, तो आप उसके जवाब में कुछ बात कहते थे। और कभी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खुद ही कोई बात फरमा दिया करते थे कि ये काम इसे करना है, इस तरह किया था। एक सहाबी हैं हज़रत जाबिर इबन सुलेम रदी अल्लाहु अन्हु, हदीस में आता है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में नए नए आए कि मैं अल्लाह के नबी को पहचानता भी नहीं था, मैंने देखा कि एक साहब बैठे हुए हैं, बहुत अच्छे लगते हैं शक्ल सूरत के एतबार से, और लोग अपनी बातें आकर उनसे कहते हैं, और जब वो कोई बात कह देते हैं या किसी बात का जवाब दे देते हैं तो लोग मुतमईन हो जाते हैं। मैंने पूछा ये कौन है, मुझे बताया गया ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम है। कहते हैं मैंने आकर सलाम किया, अल्लाह के नबी की खिदमत में भेजा बैठा, और फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे कुछ बातें सिखाई, मैंने भी नसीहत की दरख्वास्त की, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहते हैं कि मुझे चंद बातों की नसीहत दी, जिसमें सबसे पहली नसीहत ये थी कि देखो कभी किसी को बुरा मत कहना। आप देखें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कितनी बड़ी बात फरमा रहे कि देखो कभी किसी को बुरा मत कहना। एक होती है आदमी की ज़ात और एक होता है आदमी का अमल। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इंसान के बारे में ये बात फरमाई है, वलकद करमना बनी आदम, हमने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है, सारी कायनात का बादशाह बनाया है। बल्कि ये ऐलान फरमाया, हुवल्लज़ी खलकलकुम मा फिल अर्ध जमीआ, हमने सारी चीज़ें तुम्हारे लिए बनाई हैं, यानी सब चीज़ें इंसान के लिए बनाई गई। तो इंसान की तो फजीलत है, वलकद करमना बनी आदम, हमने इंसान को अशरफ और मुकर्रम और मुअज्ज़ज़ और अशरफुल मखलूकात बनाया है। हाँ, ज़ात तो इसकी इतनी ऊंची है कि अल्लाह ताला अपने बंदों से इंतहाई मोहब्बत करते हैं,
इसलिए फरमाया किसी की जात से नफरत मत करो, अगर कोई नफरत की बात है तो उसमें अगर कोई बुराई है तो बुराई से नफरत करो। दोनों चीजों में जमीन और आसमान का फर्क है। किसी बुराई की वजह से उसकी जात ही को बुरा समझने लगे आदमी, फरमाया ये बहुत बड़ी भूल और बहुत बड़ी कोताही और बहुत बड़ी नासमझी है। और ये ऐसा ही है जैसे घर का कोई आदमी बीमार हो जाए तो आदमी बीमार से ही नफरत करने लगे, ऐसा कहीं नहीं होता। घर का कोई आदमी बीमार हो जाए, अल्लाह ना करे बच्चा बीमार हो गया, तो बच्चे से मोहब्बत है लेकिन बच्चे की बीमारी से नफरत है। आदमी हर लम्हा ये कोशिश करता है कि बच्चा बीमारी से महफूज हो जाए, जो भी तकलीफ उसको हुई है तकलीफ को दूर करने की कोशिश होती है और बीमार को बचाने की कोशिश होती है। घर में अगर कोई बीमार हो जाए तो घर वाले अपनी जात से ज्यादा बीमार का ख्याल रखते हैं कि हमारा खाना पीना आगे हो जाए आगे पीछे हो जाए, लेकिन बीमार की दवा आगे पीछे नहीं होनी चाहिए, इसके खाने पीने का ख्याल पहले रखना है। हालांकि वो बीमार है, अल्लाह हिफाजत फरमाए। बाद बीमार ऐसे होते हैं जिनकी सारी जरूरत उनके बेड पर और पलंग पर होती है पूरी, और लोग करते हैं, घरवाले करते हैं। माँ बाप बीमार हैं तो माँ बाप से इंतहाई मोहब्बत है, औलाद बीमार है तो औलाद से इंतहाई मोहब्बत है, अगर बीवी बीमार है तो शोहर को इंतहाई मोहब्बत है, शोहर बीमार है तो बीवी को इंतहाई मोहब्बत है, और हर एक को बचाने की कोशिश हो रही है और इस बात की कोशिश हो रही है कि ये बीमारी दूर हो जाए। फरमाया अगर किसी मुसलमान में कोई बुराई देखो तो बिल्कुल तुम्हारा वही अमल होना चाहिए जो अपने घर के बीमार के साथ होता है, कि उससे तो मोहब्बत करो लेकिन उसमें अगर कोई बुराई है तो उसको दूर करने की कोशिश करो, उस बुराई की वजह से उससे नफरत मत करो। इसलिए कि कभी किसी को बुरा कहकर या किसी को बुरा समझकर उसकी बुराई को खत्म नहीं किया जा सकता। बल्कि आदमी उसको अच्छा समझकर और बुराई को दूर करने की कोशिश करके आदमी उसकी बुराई को खत्म कर सकता है। एक होती है बदजुबानी, किसी को बुरा कहना, और एक होती है बदगुमानी। ये उससे पहले का काम है। आदमी किसी के बारे में बदगुमान हो जाता है और जहन में और दिमाग में उसकी बुराई बैठ जाती है तो फिर जबान भी उसके लिए गलत कहना शुरू कर देती है। और कुरान करीम में दोनों चीजों से रोका है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न इन बादा ज़न इस्मुन, के बदगुमानी से बचो, इसलिए कि बाज़ गुमान ऐसे होते हैं जो बड़े गुनाह होते हैं। किसी के बारे में बुरा तसव्वुर, बुरा ख्याल, बुरा गुमान के मत करो, ये हमारा काम नहीं। कि अगर बुरा गुमान तुम्हारे दिमाग में बैठ गया तो फिर तुम उसके लिए बुरा कहने लगोगे, इसलिए किसी के बारे में बुरा सोचो ही मत ताकि बुरा कहने की नौबत ही ना आए। किसी को बुरा कहें इसलिए कि कुछ पता नहीं जिस आदमी के अंदर कोई गलती उससे हो रही है या कोई बुराई उसके अंदर है, आपको क्या पता कभी किसी वक्त में वो मरने से पहले पहले अपनी ज़िंदगी के आखिर में भी अगर तौबा कर ले और अगर उसकी बुराई धुल जाए अल्लाह तौबा करने से, क्योंकि हदीस में आता है अत्ताइबु मिनज़्ज़म्बी कमल्ला ज़म्बलहू, जब तौबा करने वाला और कोई गलती करने वाला सच्चे दिल से तौबा करता है
अल्लाह उसके गुनाह को ऐसे धो देते हैं, खत्म कर देते हैं कि ना आमाल नामे में उस गुनाह का कोई नामो निशान रहता है और ना वो फरिश्ते जिन्होंने उसका गुनाह लिखा है उनको भी याद नहीं रहता। जिन फरिश्तों ने उसके गुनाह को लिखा है आमाल नामे में, तो ना तो आमाल नामे में वो गुनाह रहता है और ना वो फरिश्ते उसको याद रख पाते हैं, बल्कि फरिश्तों से भी भुला दिया जाता है। हत्ता के हदीस में आता है, सच्चे दिल से तोबा करने वाले के गुनाह का कयामत में कोई गवाही देने वाला नहीं होगा, बिल्कुल नेस्तो नाबूद कर देते हैं। तो अगर उसने तोबा कर ली तो वो तो पाक साफ हो जाएगा, और अगर हमने उसके बारे में बदगुमानी और बदजुमानी कर दी तो हम गुनाहगार हो जाएंगे। इसलिए हमें कोई हक नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खैबर के मौके पर तशरीफ फरमा है। खैबर के किले का मुहासरा था, यहूदियों से जंग चल रही थी। एक चरवाहा जो यहूदियों की बकरियां चराया करता था, वो चराते चराते मुसलमानों के काफिले की तरफ आ गया। एकदम ख्याल हुआ कि जरा देखो तो सही मुसलमान कैसे होते हैं। यहां आकर उसने ये सोचा कि आम मुसलमानों से मिलने के बजाय मुसलमानों के सरदार से मिलना चाहिए, तो उसने मालूम किया कि मुसलमानों के सरदार कहाँ हैं, यानी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का पता मालूम किया। लोगों ने बताया वो खेमा लगा हुआ है, उसमें मौजूद हैं। तो पहले तो उसको यकीन नहीं आया कि इतने बड़े बादशाह, इतने बड़े सरदार, क्या उनके ठाट बाट ऐश और आराम होंगे, वो कोई मामूली खेमे में रह सकते हैं। लेकिन लोगों ने कहा कि हाँ हाँ इसी में है, जाकर मिल सकते हो। वो आया, अल्लाह के नबी को अपना नाम पता बताया, मैं कौन हूँ, यहूदी हूँ और बकरियाँ चराता हूँ उनकी, और आपसे पूछा कि आप किस बात की दावत देते हैं। आपने उसको इस्लाम की और ईमान की बात बताई, तो कहने लगा कि अगर मैं इस्लाम को कबूल कर लेता हूँ तो मेरे साथ क्या मामला होगा। आपने फरमाया तुम हमारे भाई बन जाओगे और हम तुम्हें अपने सीने से लगाएंगे और अल्लाह तुम्हें जन्नत देगा। वो कहने लगा क्या ऐसा होगा कि मेरा जैसा गुलाम चरवाहा, जिसका रंग काला, जिसके जिस्म से पसीने की बदबू आ रही है, आप कह रहे हैं हम गले से लगाएंगे, तुम हमारे भाई बन जाओगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया हाँ वाकई ऐसा होगा, अल्लाह तुम्हारी इस बदबू को खुशबू से बदल देंगे और अल्लाह इस तुम्हारी चेहरे की स्याही को खूबसूरती से बदल देंगे। वो ईमान में दाखिल हो गया। उसने पूछा मुझे क्या करना चाहिए अब। आपने फरमाया सबसे पहले ये करो, ये बकरियां तुम्हारे पास यहूदियों की अमानत है, इसे लौटा कराओ। आप देखो जिनसे जंग चल रही है, आपको किसी दूसरे के हक का कितना ख्याल है। हम तो अपने भाई के हक का ख्याल नहीं रखते। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे ये उनकी अमानत है, अगर तुम हमारे साथ रहना चाहते हो तो ये अमानत पहले वापस कर दिया। वो अमानत वापस करके आया, सुबह सुबह बकरियां चराने आया था, ये वाकया सुबह सुबह पेश आया, बकरियां वापस करके आया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा आ गए कि हाँ आ गए। कहने लगा मेरा क्या काम है, कि मैं एक वक्त तो एक ही काम है कि यहूदियों से जंग चल रही है, लिहाजा जो काम सब कर रहे हैं वही काम तुम्हारा है। चुनाचे वो शरीक हुआ उस जंग में और थोड़ी देर बाद में उसकी शहादत हो गई। ये वो मुसलमान है जिसने ईमान के बाद कभी जिंदगी में एक सजदा भी नहीं किया। फजर के बाद ईमान में आया था, जोहर से पहले उसका इंतकाल और शहादत हो गई। अल्लाह के नबी को बताया गया फलां फलां शहीद हो गए, लेकिन एक अजनबी आदमी है जिसको हम नहीं जानते हैं। अल्लाह के नबी तशरीफ ले गए और आपने उसको देखा और देखकर फरमाया हाँ ये इसको तो मैं जानता हूं, और आपने उसका सर उठाकर अपनी गोद में रखा और ये फरमाया अल्लाह ताला ने तेरी कालेपन को खूबसूरती से बदल दिया है और तेरी पसीने की बदबू को अल्लाह ने खुशबू से बदल दिया है।
और आपने उसको जन्नत की बशारत सुनाई। यह सारी जिंदगी यहूदियत में गुजारी, लेकिन जब दुनिया से जाने का वक्त आया तो अल्लाह ने उसका खात्मा ईमान पर फरमाया और शहादत नसीब। तो किसी के बारे में मैंने वाकई इसलिए सुनाया, किसी के बारे में हम क्या कह सकते हैं कि उसका आखिर कैसा होगा? तो इसलिए हमें क्या हक है किसी के बारे में बदगुमानी करने और किसी को बुरा कहने? और बुरा वो आदमी कहता है जिसकी नजर दूसरों की बुराइयों पर होती है और अपनी बुराइयों पर नहीं होती। दूसरे को आदमी बुरा वो समझता है जिसकी नजर अपनी बुराइयों पर नहीं होती। आज सबसे बड़ा अलमिया यह है कि आदमी कहता है साहब हालात बड़े खराब हैं, हालात बड़े खराब हैं, हालात बड़े खराब हैं, हालात सुधरना चाहिए, मुआशरा सुधरना चाहिए और नौजवान सुधरने चाहिए और फला सुधरना चाहिए और फला सुधरना चाहिए, और मैं कि मैं का कोई तस्करा नहीं है कि मैं सुधरू नहीं सुधरू, मेरा ईमान बने ना बने, मेरी नमाज बने ना बने, मेरे अखलाक अच्छे हों या ना हो, यानी मेरी कोई चीज बने ना बने दूसरे लोगों की बन जानी चाहिए। मैं सुधरू नहीं सुधरू लेकिन सब सुधर जाने चाहिए। आज सबसे बड़ी मुसीबत यही है। हालांकि खुद ना कोई अहकामात की पाबंदी है, ना कोई सुन्नतों की पाबंदी है, ना कोई अच्छे अखलाक हैं, ना कोई मामलात की सफाई है, ना कोई अच्छी मुआशरत है अपनी। तो मैंने अर्ज किया दूसरों की बुराइयां वो देखता है जिसकी नजर अपनी बुराइयों पर नहीं होती। इसलिए उलमा ने बड़ी अजीब बात लिखी है और वो ये है कि जब कोई आदमी किसी की तरफ उंगली उठाता है ना इस तरह से, तो वो ये भूल जाता है कि ये एक उंगली अगर दूसरे की तरफ है तो ये तीन उंगलियां तुम्हारी तरफ है। गोया ये इशारा कर रही है इस बात की कि अगर तुम किसी की एक बुराई देख रहे हो तो ये तीन उंगलियां तुम्हारी तरफ इशारा कर रही हैं कि उसमें एक है तो तुम्हारे में तीन बुराइयां हैं। और ये बात मैं आपसे वैसे ही नहीं कह रहा हूं, हदीस से साबित। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु एक मरतबा रात को, मामूल था उनका कि आराम नहीं करते थे बल्कि पूरे मदीने में फिरते थे, कौन किस हाल में है, किसी की मदद की जरूरत हो तो उसकी मदद की जाए, कोई परेशान हाल हो तो उसकी परेशानी दूर की जाए। ये बादशाह है वक्त का आलम था। एक दफा रात को गुजरते गुजरते एक सहाबी अब्दुल्ला बिन मसूद उनके साथ थे, एक मकान के करीब से गुजरे, कच्चा मकान था, थोड़ी थोड़ी चार दीवारी थी। देखा कि किसी औरत के नाचने की आवाज आ रही है घर में से और ऐसा लगता है कि कोई शराब भी पी रहा है। हजरत उमर को बहुत गुस्सा आया और देखा कि दरवाजा बंद है तो दीवार कूद कर अंदर चले गए और जाकर देखा कि एक बांदी है उसकी, वो तो नाच रही है, और एक बड़े मियाँ हैं उमर रसीदा, काफी बड़ी उम्र के, वो शराब पी रहे। बहुत नाराजगी का इजहार किया। वो बड़े मियाँ समझ गए कि अब बचने वाला नहीं है, कहने लगे उमर जरा तसल्ली रखो, बेशक मैंने गलती की है और मैं सजा का मुस्तहिक हूं, लेकिन जरा मेरी एक बात सुन लो, अगर मैंने एक गलती की है तो आपने तीन गलतियां की। ये वो तीन उंगलियों की बात बता रहा हूं मैं, मैंने एक गलती की है तो आपने तीन गलतियां की। मैंने तो एक गलती ही की कि शराब पी रहा हूं, लेकिन आपने तीन गलती की है। कुरान करीम में अल्लाह का हुक्म है वह अतुल बुयूता मिन अबवाबिहा, किसी के घर में जाओ तो दरवाजे से जाओ, आप दरवाजे से नहीं आए दीवार फान कर आए, पहली गलती। दूसरी गलती यह है कि कुरान करीम में फरमाया है किसी के घर जाओ तो इजाजत लेकर जाओ, आप मेरे घर में बगैर इजाजत आए। तीसरी गलती यह है कि कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया वला तजस्ससु, किसी की टोह में मत रहो, किसी की गलती तलाश मत करो, आपने मेरी गलती तलाश कर ली। हजरत उमर को फौरन एहसास हुआ कि वाकई मुझसे ये गलतियां। हजरत उमर उल्टे कदम वापस हो गए,
बाहर अब्दुल्ला बिन मसूद खड़े थे, उनसे कुछ नहीं कहा, बिल्कुल ऐसे खामोश हो गए जैसे अंदर कुछ देखा ही नहीं और चले गए। अब आप देखिए कि गलती को दबाने और उस पर पर्दा डालने का क्या असर होता है। एक आदमी की एक गलती देखी तो उसने आपकी तीन गलतियां बताई, लेकिन हजरत उमर को फौरन होश आ गया अपनी गलती पर, लेकिन अपनी गलती को किस तरह खत्म किया और उसकी गलती को किस तरह खत्म किया। इतनी बड़ी बात देखने के बाद कि मदीने में औरत नाच रही है और बड़े मियां शराब पी रहे हैं, आपने किसी से कुछ नहीं कहा, घर आ गए। एक अरसा गुजर गया, कोई तस्किरा नहीं किसी से। बहुत दिनों के बाद में हजरत उमर रदी अल्लाह अनु ने उस बड़े मियाँ को अपनी मजलिस में आते हुए देखा, पहचान गए कि ये तो वही बड़े मियाँ हैं जो उस दिन रात को पकड़ा था जिनको। हजरत उमर ने इशारे से बुलाया कि आगे आ जाओ। वो समझ गए कि आप, मैं तो समझ गया था कि उमर भूल गए होंगे, लेकिन मुझे पहचान लिया। उस दिन तो सजा नहीं मिली, लेकिन आज सजा जरूर मिलेगी। और हदीस में आता है अपने करीब बुलाया और इतने करीब बुलाया कि बिल्कुल अपने बराबर में बिठा लिया। लोग हैरान हैं, कौन है ये आदमी इसको इतना करीब अमीर मुमिनीन ने बिठाया है बुलाकर, और कहा तुम्हारे कान में एक बात कहना चाहता हूं। बड़े मियां ने कहा बोलो। कि नहीं, अपने कान करीब करो, बहुत राज की बात है। बड़े मियां ने अपना कान करीब किया तो हजरत उमर ने कहा कि वो रात वाली बात उस दिन वो मैंने किसी से नहीं कही। बड़े मियां ने कहा आप भी अपना कान करीब करो, मैं भी कुछ कहना चाहता हूं। हजरत उमर ने अपना कान करीब किया तो उस बड़े मियां ने कहा मैंने भी अल्लाह की कसम खा के कहता हूं उस दिन के बाद से शराब नहीं पी। हम तो सोचते हैं किसी की बुराई को लोगों में फैलाएंगे, लोगों में तस्किरा करेंगे तो वो आदमी बाज आ जाएगा बुराई से, और दूसरों से कहते हैं यार समझाओ, कहो यार उससे, कहो जरा तुम्हारा करीब है वो, जरा उसको बात कहो तो भाई अच्छी बात नहीं है ऐसा काम करना। और यहां बुराई खत्म की जा रही है बुराई को दबा कर, बुराई को छुपा कर। इसलिए कि उलमा ने लिखा है बुराई तो ऐसी है जैसे बदबूदार पाखाना, नापाकी, गिलाजत। जब किसी आदमी को गिलाजत कहीं नजर आती है तो समझदारी ये होती है कि उस पर आदमी पर्दा डाल दे, कोई कागज डाल दे, कोई टिश्यू पेपर डाल दे, कोई मिट्टी डाल दे ताकि वो दब जाए, वरना वो जब तक खुली रहेगी उसकी बदबू फैलती रहेगी। बुराई बिल्कुल गंदगी की तरह होती है, उसको जितना पर्दे में रखोगे, उसको जितना दबाओगे, उसको जितना छुपाओगे, अल्लाह ताला उस बुराई को खत्म कर दे। इसलिए अल्लाह के नबी ने पहली नसीहत फरमाई कि देखो किसी को बुरा मत कहना, किसी को बुरा मत समझना, हाँ उसकी जात को अच्छा समझो, अगर उसमें कोई बुराई है तो उसको दूर करने की कोशिश करो, उसके लिए दुआ करो, कोई ऐसा हीला इख्तियार करो कि अल्लाह उसकी बुराई को उससे महफूज कर दे। जब आदमी और ये बुराइयां खत्म होंगी तो अल्लाह हालात खुद ब खुद अच्छा कर दे। अल्लाह हमें समझने के अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर अल्लाह।